सो एवरी ट्यूसडे हमारी बेला का हो जाता है बाथिंग। सो ट्यूसडे है और आज हो गया बेला का बात। अब ड्राई के टाइम पे बेला की फुल लॉन नौटंकी। ये देखिए, ओए वे, ओए तेरी, ओए तेरी। और बहुत अच्छे से ड्राई कराती है। जैसे मैंने कुछ पेट्स को देखे हैं वो भागते हैं इससे। हालांकि थोड़ा सा मिड स्पीड में रखना चाहिए ताकि इनको गर्म ना लगे। मैं बहुत दूर से कर रही हूँ और ये बहुत इन्जॉय करती है ड्राई। तो जब भी अपने पैट को आप नहलाते हैं ना तो डायरेक्ट ड्राई उसके स्किन पे नहीं जानी चाहिए, दूर से उसके बस फर को हमें सुखाना।